मुझे अपनी फैमिली के लिए कुकिंग करना बहुत पसंद है और मैं जब भी तड़का लगाती हूँ मेरा पूरा घर स्मोक से भर जाता है। ये स्मेल तो जाती ही नहीं, और सिर्फ स्मेल ही नहीं, हवा में छोटे छोटे ऑयल के पार्टिकल भी होते हैं जो हम देख भी नहीं पाते। इसलिए मैंने अपने घर के लिए ले लिया है लिवोइड कोर 300। ये कॉम्पैक्ट सा है लेकिन पावरफुल है और सिर्फ कुछ ही मिनट में हवा साफ कर देता है। इसका H13 ट्रू हेपा फिल्टर 99.97% तक छोटी से छोटे पार्टिकल को भी हटा देता है। स्मोक हो, एलर्जन हो या खाना बनाने की स्मेल। मैंने अपना लिवोइड कोर 300 Amazon से लिया था और अब तो लगता है बिना इसके घर पूरा नहीं लगता। तड़के का मजा भी और फ्रेश एयर का भी। ये है लिवोइड कोर 300 का मैजिक।